सभी लोग कृपया शांत हो जाएं। दास असुरा, हम हैं अरविंद बाबू, मुंह चूरवा घाट रामनगर वाले। लोग हमें प्यार से अरविंद बाबू कहते हैं। मुंह चूरवा घाट रामनगर वाले। जी हाँ, मैं हूँ खलनायक। बाबू, मुंह चूरवा घाट रामनगर वाले। लोग हमें प्यार से अरविंद बाबू कहते हैं। मुंह चूरवा घाट रामनगर वाले। मुझसे जलने वाले बहुत हैं, क्योंकि मैं वही करता हूं जो बाकी सोच भी नहीं सकते हैं। वो कहते हैं हम भी राजा हैं, और वो भूल जाते हैं राजा एक ही होता है जो दुश्मनों के दिमाग पर और पब्लिक के दिल पर राज करता है। हाथी, घोड़े, तोप, तलवारें, फौज तो तेरी सारी है, पर जंजीर में जकड़ा राजा मेरा अब भी सब पे भारी है।